आज सुबह-सुबह मैं जल्दी उठ गई और उठ के मैं नहा धो के सिंदूर पहन लेती हूँ। डेली ये मेरा रोज़ का हैबिट है बोल सकते हो आप लोग। एंड इसके बाद मैं अपने हस्बैंड को ब्रेकफ़ास्ट दे दी हूँ। रोटी, अंडा का भुजिया और फ्रूट्स था। रोटी, अंडा का भुजिया आज मैंने बनाया था, लेकिन जनरली हम लोग फ्रूट्स ही खाते हैं। और शाम को काम के बाद मेरा नायका का पार्सल आया। काम के टाइम में मैं वीडियो नहीं कर पाई थी और मैं करना पसंद भी नहीं करती हूँ। एंड इसके बाद रात का डिनर के लिए मैं चिकन बना रही हूँ, थोड़ा कम मसालेदार वाला चिकन, क्योंकि मुझे मन कर रहा था थोड़ा ग्रेवी वाला चिकन खाने का। और साथ में मैंने चावल भी बैठा दिया था। जनरली रात को हम लोग चावल नहीं खाते हैं, बट आज मन कर रहा था तो चावल, चिकन एंड सैलड के साथ हम लोग अपना डिनर कर लिए हैं।